हेलो गाइज, आई हैव एन अनबिलीवेबल न्यूज़ फॉर यू ऑल। एलोवेरा जेल तो किसे नहीं पसंद, बट मार्केट में एलोवेरा जेल में केमिकल्स भी होते हैं और कुछ तो वर्क भी नहीं करते। एंड द एलोवेरा जेल ट्यूब आई यूज इज जस्ट फॉर 339 रुपीज। अनबिलीवेबल राइट? जी हाँ, ताविस एलोवेरा जेल बना है नेचुरल एंड बेस्ट एलिमेंट से, जो आपकी स्किन को हाइड्रेट रखता है एंड गिव्स यू अ रेडिएंट ग्लोई फिनिश टू द स्किन. And this gel also reduce the swelling and the fine lines. And it has power of roses जो हाइड्रेशन देने में मदद करता है. एंड रोज कंटेन्स विटामिन ए एंड सी जो आपकी स्किन को डैमेज से प्रोटेक्ट करता है और एंटी एजिंग भी है, और तो और स्किन को शाइन करने में भी हेल्प करता है और हर दिन पाए रिफ्रेशिंग एंड हाइड्रेटेड स्किन. बाय गाइस, गो एंड ऑर्डर नाउ.